आज इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि अगर आप भी कॉमेडी साउंड वीडियो बनाते हैं और आपको ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट नहीं मिल रहा है तो इसके लिए सबसे पहले चलेंगे हम गूगल पे। तो अब हम टाइप करेंगे माइंस्टेंस, देन इस तरह का साउंड इफेक्ट्स फीचर ओपन होगा और अब हम पहले वाले साउंड इफेक्ट्स पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का साउंड इफेक्ट्स आएगा और अब डाउनलोड MP3 पे क्लिक करें और इस तरह आपकी ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट की फाइल डाउनलोड हो जाएगी। और इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोस के लिए मुझे फॉलो करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।